السلام علیکم ناظرین، میں شہ سروت آپ کے سامنے ایک دفعہ پھر حاضر ہوں اپنے پروگرام ردھڑوں کے ساتھ آن دھرتی ٹی وی، اسپانسرڈ بائی پیسیفک کوکنگ آئل، جن کا دعویٰ ہے وائٹامن اے، ای اور ڈی سے ہے بھرپور، کولیسٹرول فری اور یو ایس جی ٹریٹڈنس کے علاوہ۔ جب بات ہو صحت، ذائقے اور کفایت کی، تو نہیں کرنا کوئی بھی کمپرومائز، آج ہی جانا ہے اور لے کے آنا ہے پیسیفک کوکنگ آئل، کیونکہ یہ ہے آج کا انتخاب۔ اس کے ساتھ ہی آ جاتے ہیں ہم اپنی آج کی زبردست سی ریسیپی کی طرف، جو ہم بنا رہے ہیں آپ کی بھرپور فرمائشوں کے بعد۔ جی جلدی سے کاپی اور پینسل کر لیجیے تیار اور ریسیپی کر لیجیے نوٹ ڈاؤن۔ ہم بنا رہے ہیں مکس ویجیٹیبل، مطلب مکس سبزیاں ہم بنا رہے ہیں، تو اس کے لیے جو ہمیں انگریڈینٹ ریکوائرڈ ہیں، یہ سبزیاں ریکوائرڈ ہیں، جلدی سے لکھ لیجیے۔ ہم نے جی گاجر لے لینی ہے 4 سے 5 عدد، ٹھیک ہے، ہم نے آلو لے لیے ہیں تقریباً آدھا کلو، مٹر ہم نے لے لیے ہیں تقریباً 1 پاؤ، اس کے علاوہ ہم ڈالیں گے اس میں شملہ مرچ، شملہ مرچ 3 سے 4 عدد، اس کے علاوہ ہم اس میں ڈالیں گے جی ساوا بصر، ٹھیک ہے۔ اس یہ جو ہے ایز پر ریکوائرمنٹ ہے، اگر آپ چاہیں تو اپنی مرضی سے کوئی بھی سبزی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، آپ چاہیں تو اس کو بالکل خشک طریقے سے بھی بنا سکتے ہیں کہ بغیر پانی والی، پانی والی میں اس کو اس لیے کہہ رہی ہوں، پانی میں اس میں نہیں ڈالوں گی، لیکن میں اس میں ٹماٹر کا پیسٹ ضرور ڈالوں گی، ٹماٹر کا پیسٹ ڈالوں گی تو وہ یقیناً وہ پانی چھوڑتا ہے، تو تھوڑا سا پانی والا فلیور والا ایک ٹیسٹ ہو جاتا ہے، تھوڑا سا گریوی والی سبزی جاتی ہے، تو آپ اس کو چاولوں کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں۔ تو ہم گریوی والی بنا رہے ہیں، ہم بالکل ڈرائی والی نہیں بنا رہے، تو آپ پانی والی سبزی جو ہے اس میں یوز کر سکتے ہیں، لیکن پانی نہیں ڈالیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو آ جاتے ہیں ریسیپی کی طرف اور اس کی کٹنگ اسٹارٹ کرتے ہیں، کیونکہ سبزیوں کی جو کٹنگ ہوتی ہے تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے، اور ہم نے کاٹنی بھی ایک اسٹینڈرڈ کے اندر ہی ہے کہ جو بھی ہم شیپ دے رہے ہیں اپنی سبزی کو، تو ساری سبزیوں کا شیپ اکول ہونا چاہیے، چاہے ہم اسکوائر میں کاٹ رہے ہیں، ہم چھوٹے چھوٹے پیسز میں کاٹ رہے ہیں، اسٹار شیپ میں کاٹ رہے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ تو یہ آپ نے جو کاٹنا ہے بالکل پراپر نارمل وے میں کٹنگ کرنی ہے، ہاتھ بچانا ہے، کٹنگ بورڈ یوز نہیں کر سکتے تو کوئی ایشو نہیں ہے، اپنے ہاتھوں سے فنگر سے کٹنگ کیجیے، لیکن اس کی ٹرائی ضرور کیجیے، تھوڑی تھوڑی پریکٹس کیجیے تاکہ اس میں بھی آپ کا ہاتھ صاف ہو جائے، کٹنگ بورڈ پہ جو ہے آپ کی ایزیلی جو ہے ویجیٹیبل آرام سے کٹ جاتی ہے۔ شیپ یہ رکھنا ہے، اس چیز کا بہت خیال رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ ایک کال لے لیتے ہیں، کال، السلام علیکم۔ السلام علیکم، افشاں کراچی سے۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں افشاں؟ کیا حال ہے آپ کا؟ سینا عالم، کیا حال ہے؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے جی۔ افشاں بتائیے، آج خوش لگ رہی ہوں کہ نہیں لگ رہی ہوں؟ آج مجھے ماشاء اللہ بہت اچھی لگی، نظر اتار دی ہے۔ ارے تھینک یو سو مچ، بالکل نظر اتاروں گی افشاں کی فرمائش، اور کیا فرمائش کرنا چاہیں گی افشاں؟ آپ سے پوچھی تھی بھونی ماش کی دال، بتا دیں مجھے مسالے والی۔ بھونی ماش کی دال بالکل ابھی بتا دیتی ہوں آپ سے، اور کچھ فرمائش کرنا چاہیں گی اس کے علاوہ؟ اور رشین سیلڈ بتا دیے گا۔ رشین سیلڈ میں آپ کو بنا کے بتاؤں گی انشاءاللہ اسی ویک کے اندر، کل ہم بنا رہے ہیں رشین سیلڈ، اور کچھ فرمائش ہے؟ بس بہت شکریہ، بہت شکریہ ہمارا پروگرام دیکھنے کا، بہت بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا۔ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام ردھنا آن دھرتی ٹی وی، اسپانسرڈ بائے پیسیفک کوکنگ آئل، کیونکہ یہ ہے آج کا انتخاب۔ تو جی افشاں نے ہم سے فرمائش کی ہے بھنی دال بنانے کے لیے۔ افشاں، بھنی دال بنانے کے لیے آپ لیں گے جناب 3 سے 4 ٹیبل اسپون پیسیفک کوکنگ آئل۔ اس چیز کا آپ نے دھیان رکھنا ہے، اگر آپ نے کھانوں کو بنانا ہے کچھ ذائقہ اور کچھ لذیذ، تو آپ نے یوز کرنا ہے وہ انگریڈینٹ جو کہ میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ تو 3 سے 4 ٹیبل اسپون ہم لے لیں گے پیسیفک کوکنگ آئل، اس میں ہم کریں گے آدھی بصر، مطلب آدھی پیاز براؤن، اس کے بعد ہم ڈالیں گے اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ اور پسی ہوئی لال مرچ، کٹی ہوئی لال مرچ، تھوڑا سا نمک حسب ذائقہ، تھوڑا سا ہم اس میں ڈالیں گے گرم مسالہ پسا ہوا، اور اس کو ہلکا سا فرائی کریں گے۔ اس کے بعد ہم اس میں ڈالیں گے 3 سے 4 عدد ٹماٹر، ٹماٹر جب بالکل ہمارے میلٹ ہو جائیں گے، اس کے بعد ہم نے کرنا ہے اپنی دال کو بوائل نمک ڈال کے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے جب اس میں ایک کسر رہ جائے گی، مطلب ذرا سا کچی رہ جائے گی ہماری دال، تو ہم اس کو اسٹین کر لیں گے، چھان لیں گے، اور پھر اس کو بھونیں گے ٹماٹروں میں، تھوڑا سا دم لگا دیں گے، تھوڑا سا پانی ڈال کے۔ تو جی 15 سے 20 منٹ میں ہو جائے گی دال تیار، یہ ہو گئی آپ کی بھنی ہوئی دال۔ تو میں ایک دفعہ بنا کے بھی بتا دوں گی آپ کو، اسی ریسیپی سے بنائیے گا، بہت مزے کی بنے گی۔ اور اس میں جو ہے آپ نے یوز کرنا ہے ہرا دھنیا، پودینہ، ایز پر ریکوائرمنٹ، مطلب اگر آپ پسند کرتی ہیں تو اس کی جو ہے پریزنٹیشن میں ضرور یوز کیجیے، خوبصورت لگے گی، تو دیکھنے والوں کا بھی دل چاہے گا کھانے کا۔ تو پریزنٹیشن از مسٹ فار یور فوڈ، اگر کھانا دیکھنے میں اچھا نہیں لگتا تو اس کو کھانے کا بھی دل نہیں چاہتا۔ تو کھانے کو صاف ستھرا سرونگ میں بھی اور پریزنٹیشن کے حساب سے بھی اچھا لگنا چاہیے۔ جی کٹنگ ہو رہی ہے گاجروں کی، ہم بنا رہے ہیں مکس ویجیٹیبل،
ठीक है जी। मिक्स सब्जियां हम बना रहे हैं। रेसिपी जो है जल्दी जल्दी नोट डाउन कीजिए, कोई भी टिप आपने मिस नहीं करनी है मेरी, कोई भी टेक्निक मिस नहीं करनी है। अगर आप चाहते हैं वही फूड वही जायका जो कि आपको बाजार से रिक्वायरमेंट है या अच्छा लगता है, तो वही फ्लेवर के लिए आप कीजिए मेरी रेसिपीज को फॉलो, मेरी टिप्स को फॉलो, और वही अज्जा जो कि मैं यूज़ कर रही हूँ अपने खानों में, स्पेशली पैसिफिक कुकिंग ऑयल या बनस्पति, क्योंकि यह है आज का इंतखाब। 50% आपके खाने को जो टेस्ट इन्हेंस करता है वो करता है आपका कुकिंग ऑयल या आपका बनस्पति। तो उसमें नहीं लेना आपने कोई भी रिस्क, आज ही जाना है और लेके आना है पैसिफिक कुकिंग ऑयल। इसके साथ ही जनाब हमारे साथ हैं, कॉलर ले लेते हैं। कॉल, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बाजी कैसी हो? मैं ठीक ठाक, आप कौन और कहाँ से? जी मैं हया फातिमा फ्रॉम मटियारी बाजी। जी हया फातिमा, कैसी हैं आप? कैसी हैं आप? जी मैं ठीक ठाक हूँ, आप सुनाओ बाजी, आप कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। जी हया, क्या फरमाइश होना चाहेंगी? हाँ जी, बहुत शुक्रिया हया कॉल करने के लिए, देखते रहिए हमारे प्रोग्राम रत्नो ऑन धरती टीवी स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल। जी हया, लाइन ड्रॉप हो गई है, तो प्लीज़ दोबारा कॉल कीजिए। अगर कॉल नहीं मिल रही तो हमें फीडबैक दे दीजिए हमारे पेज के ऊपर, धरती टीवी के पेज पे आप हमें फीडबैक दीजिए, अपनी फरमाइशों बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का, हमारा प्रोग्राम देखने का और हमें पसंद करने के लिए। ठीक है जी, ये हो गई है कटिंग। कटिंग बिल्कुल प्रॉपर एक शेप में करनी है आपने, ऐसा ना हो कि आप कोई कटिंग स्क्वायर में कर रहे हो और आप कोई ट्रायंगल में कर रहे हो, तो उससे जो है आपकी सब्जी जो है बदनुमा लगेगी। तो कोई भी खाना बनाएं उसमें कोई भी वेजिटेबल डाल रहे हैं, कटिंग एक ही स्टाइल में करेंगे, चाहे वो स्क्वायर में करें चाहे फिंगर कटिंग में करें, जो आपको पसंद है। जी इस तरह से हो गई कटिंग वाली। इसके साथ ही हमारे साथ एक और कॉलर ले लेते हैं। कॉल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही है, कहाँ से? मैं दालबंदी से बात कर रही हूँ, साइमा बोल रही हूँ। साइबा कैसी हैं आप? साइमा कैसी हैं आप? साइमा, साइमा कैसी हैं आप? ठीक हूँ, आप कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र। जी जी, कोई फरमाइश करना चाहेंगी साइमा? मुझे जी जी बोलिए साइमा, कोई फरमाइश करना चाहेंगी? लाइन ड्रॉप हो गई है साइमा, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए और देखते रहिए प्रोग्राम रत्नो ऑन धरती टीवी। तो अपनी फरमाइश पहले से याद करके रखें और प्लीज हमें कॉल करते वक्त टीवी का वॉल्यूम कर दीजिए कम, क्योंकि वक्त होता है कम और मुकाबला होता है सख्त, बहुत सारे कॉलर्स जो होते हैं लाइन पे। तो प्लीज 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 जल्दी जल्दी बताइए क्या क्या फरमाइशें हैं और क्या क्या चाहते हैं आप लोग, जल्दी जल्दी फीडबैक दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए और देखते रहिए हमारा प्रोग्राम रत्नो ऑन धरती टीवी स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल। ये जी मैंने कटिंग करना स्टार्ट कर दी है आलूओं की, पटाटा, यस पटाटा की कटिंग स्टार्ट हो गई है। और देखें ये भी मैं स्क्वायर शेप में ही काट रही हूँ। इसके साथ ही मेरे साथ एक और कॉलर ले लेते हैं। कॉल, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रही है, कहाँ से? कौन बात कर रही है, कहाँ से बात कर रही है? मारिया नवाज, कैसे? अरे मारिया कैसी हैं आप? टीवी का वॉल्यूम कम मारिया, हम तक आपकी आवाज नहीं पहुंच पा रही, लाइन ड्रॉप हो जाएगी, काइंडली टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजिए। लाइन ड्रॉप हो गई है मारिया, सॉरी, आप काइंडली दोबारा कॉल कीजिए और टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजिए, क्योंकि जब टीवी का वॉल्यूम ऑन होगा तो हम तक आपकी आवाज़ नहीं पहुंच पाती, तो बहुत माजरत के साथ लाइन ड्रॉप हो जाती है। हमें अच्छा नहीं लगता हम तक आपकी आवाज़ नहीं पहुँच पाती या हमसे आपकी बात नहीं हो पाती, तो प्लीज़ टीवी का वॉल्यूम ज़रूर कम कीजिए मुझे कॉल करने से पहले, और अपनी फरमाइशें सोच के रखिए जी क्या क्या बातें करनी है और क्या क्या फरमाइशें करनी है, क्योंकि वक्त बहुत कम होता है, बहुत सारे कॉलर्स जो इंतज़ार में होते हैं। तो प्लीज़ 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 इन सब चीज़ों का बहुत ख्याल रखिए और अपना भी बहुत ख्याल रखिए। देखते रहिए प्रोग्राम रत्नो ऑन धरती टीवी स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल। बहुत बहुत शुक्रिया मारिया कॉल करने के लिए, दोबारा कॉल कीजिए। मारिया थी जनाब नवाब शाह से। मारिया कॉल ना मिले तो आप प्लीज अपना फीडबैक हमें धरती टीवी के पेज पे दे सकती हैं या अपनी फरमाइशें आप हमें बता सकती हैं। कटिंग हो रही है जी पटाटा की, और वो भी स्क्वायर शेप में, मतलब चकोर कहते हैं इसको, चकोर कहते हैं जी उर्दू में। और ये मैं कटिंग कर रही हूँ,
इसी तरह से हर चीज की स्क्वायर में, अगर आपने गाजर काटी तो स्क्वायर में आप आलू भी काटेंगे। ये देखिए बहुत इजी है, और आप नहीं कर सकते अगर कटिंग बोर्ड यूज तो कोई मसले की बात नहीं, आप हाथ से कटिंग कीजिए जिस तरह आपकी आदत है या जिस तरह आपको आसानी लगे आप वही तरीका इस्तेमाल कीजिए। लेकिन मसाले टिप्स और इंग्रेडिएंट वही यूज़ करना है जो मैंने बताए हैं आपको, क्योंकि अगर आपको वही जायका और वही किफ़ायत वही। हाँ, इसके साथ ही हमारे साथ एक और कॉल लेते हैं। कॉल, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं और कहाँ से? साइमा दालबंदी से बात कर रही हूँ। जी साइमा, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? ठीक हूँ, आप कैसे हो? ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जी कोई फरमाइश करना चाहेंगी? जी मुझे एक रेसिपी चाहिए। रेसिपी चाहिए? कौन सी रेसिपी, किस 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 चीज की चाहिए? चिकन रोल की। सॉरी, ये चिकन रोल नहीं है? चिकन रोल, ठीक है जी, ठीक है जायमा, इंशाल्लाह आपको जरूर चिकन रोल बनाना सिखाएंगे। आपकी जो है रिक्वेस्ट हमने कर ली है, नोट डाउन, और इंशाल्लाह आने वाले वीक में हम इसको करते हैं प्लानर में ऐड, और नेक्स्ट वीक में इंशाल्लाह बनाते हैं चिकन रोल। इसके साथ ही हो गया है जनाब ब्रेक का टाइम, और आपने कहीं नहीं जाना, रहना है मेरे साथ क्योंकि मैं बना रही हूँ मिक्स वेजिटेबल आपकी भरपूर फरमाइशों पर, तो स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रदनो ऑन धरती टीवी, स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल, जिनका दावा है विटामिन ए, ई और डी से है भरपूर, कोलेस्ट्रॉल फ्री और यूएसडी ट्रीटेड है। इसके अलावा जब बात हो सेहत, जायके और किफ़ायत की, तो नहीं करना कोई भी कॉम्प्रोमाइज, आज ही जाना है और लेके आना है पैसिफिक कुकिंग ऑयल, क्योंकि यह आज का इंतखाब। इसके साथ ही आ जाते हैं अपनी आज की स्पेशल सी रेसिपी की तरफ, जिसमें हम बनाने जा रहे हैं मिक्स वेजिटेबल। तो जी, हम काट रहे थे शिमला मिर्च हमने काटना स्टार्ट कर दी थी स्क्वायर में। रेसिपी दोबारा से मैं कर देती हूँ अपने उन व्यूवर्स के लिए रिपीट, कि जिन्होंने अभी अभी हमें ज्वाइन किया है। मिक्स वेजिटेबल हम बना रहे हैं, जिसमें हम डाल रहे हैं आलू, गाजर, शिमला मिर्च और मटर, सावा बसर भी डाल रहे हैं जी, मतलब हरी प्याज, ठीक है। ये तमाम चीज़ें आप नोट कर लीजिए, इसके बाद जो है फिर हम आ जाएंगे अपनी कुकिंग के ऊपर, तो मैं साथ साथ आपको बता दी जाऊंगी। ये सारी चीज़ें हम डाल रहे हैं, हम बनाने जा रहे हैं पानी वाली वेजिटेबल, ठीक है जी। पानी वाली सेंस में ये नहीं है कि हम पानी डालेंगे इसके अंदर, हम डालेंगे इसमें टमाटर, तो टमाटर में होता है पानी, तो इसलिए मैंने इसको कहा पानी वाली वेजिटेबल, क्योंकि जो खुश्क वेजिटेबल हम बनाते हैं अमूमन सर्दियों में, उसमें हम नहीं डालते हैं टमाटर, वो सिर्फ तेल में फ्राई होती है, स्पेशली सरसों के तेल में बहुत मज़े की लगती है। तो जब भी आप सब्ज़ियाँ बनाएँ तो इस चीज़ का ख्याल रखिए कि आपकी सब्ज़ियाँ जो हैं बिल्कुल फ्रेश हों, और जितनी टेस्ट फ्रेश सब्ज़ी देती है सर्दियों में, गर्मियों में इतना अच्छा टेस्ट उनमें आता नहीं है। ये जी, ये लीजिए, कटिंग हो गई है जी हमारी ऑलमोस्ट, और हम आ जाएंगे कुकिंग की तरफ, फ्लेम कर देनी है ऑन, और हम इसमें यूज़ करने जा रहे हैं पैसिफिक कुकिंग ऑयल, क्योंकि जायके पे हमने नहीं करना है कोई भी कॉम्प्रोमाइज़। तो आज ही जाना है और आपने लेके आना है पैसिफिक कुकिंग ऑयल, क्योंकि यह है आज का इंतखाब, नहीं करनी है आपने मेरी कोई भी टिप मिस, कोई भी इंग्रेडिएंट मिस, और बनाना है उसी तरह से जिस तरह मैं बना रही हूँ, और करना है मेरी हर टिप को फॉलो, मेरे हर इंग्रेडिएंट को फॉलो। स्पेशली जो ऑयल है वो आपके फूड को देता है 50% टेस्ट, ठीक है जी, मसाले देते हैं 50% टेस्ट। तो नहीं कीजिए जायके पे कोई भी कॉम्प्रोमाइज़, आज ही जाइए और लेके आइए पैसिफिक कुकिंग ऑयल। और बनस्पति बहुत ही आसानी से अवेलेबल है आपके नियरेस्ट शॉप्स के ऊपर, और बहुत ही खूबसूरत पैकिंग में भी दस्तयाब है, इंतहाई यूज़र फ्रेंडली है। अब नहीं करना पड़ेगा जी थैलियों की दुश्वारियों का सामना, कंफर्टेबल पैकिंग के अंदर दस्तयाब है। तो चाहिए और ले गया ये पैसिफिक कुकिंग ऑयल, क्योंकि ये है आज का इंतखाब। तो हो गया जी हमारी पतीली जो है, हमारी कढ़ाई गरम, हमने ऐड कर देना है इसमें 4 से 5 टेबल स्पून पैसिफिक कुकिंग ऑयल। अच्छा जी, मेरा अंदाज़ा है, मैं अंदाजे से डाल सकती हूँ, आपका अंदाज़ा नहीं है तो काइंडली प्लीज़ चमचे इस्तेमाल कीजिए। लेकिन सब्जियों में आपको ये फ़ायदा होता है, अगर आप भुनी भी बना रही हैं, कि अगर ऑयल ज़्यादा भी हो जाता है तो आप उसको स्टेन कर लें, छान लें,
साइड से, तो वो तेल आप निकाल भी सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। सब्जी में ज़्यादा तेल भी होता है तो ज़रा मज़े की भी लगती है वो। जी जी, इसके अलावा अगर हमारा कोई भी प्रोग्राम आपसे मिस हो जाता है तो आप रिपीट पे दूसरे दिन सुबह 8 बजे इसको दोबारा से देख सकते हैं। और अगर 8 बजे आपके आँख नहीं खुल रही है जी, तो कोई मसला नहीं है, यूट्यूब पे भी अपलोड हो जाता है जनाब रात के टाइम में हमारा प्रोग्राम, तो आप वहाँ पे भी हमारा प्रोग्राम दोबारा देख सकते हैं। रदनो ऑन धरती TV, RADHNO के नाम से है प्रोग्राम हमारा, यूट्यूब पे अवेलेबल। इसके साथ ही है हमारे साथ एक और कॉलर, लेते हैं कॉल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रही हैं और कहां से? मैं कंबल से बात कर रही हूं, लाला मैं। अच्छा जी, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र जी। कोई फरमाइश करना चाहेंगी? जी हमारे फिश बनाएंगे ना, दही में नहीं बनाते वो फिश? जी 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 जी, दही में जो बनाते सालन वाली फिश कह रही हैं आप? जी जी जी, ठीक है ठीक है जी। इंशाल्लाह आपकी जो रिक्वेस्ट है हम अपने प्लान में ज़रूर शामिल कर रहे हैं नेक्स्ट वीक में। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का। हम बनाएंगे जी फ़िश करी, इन्होंने कहा है फ़िश करी मतलब मसाले वाली जो फ़िश है, सालन वाली जो फ़िश है, जो चावलों के साथ भी खाते हैं अमूमन लोग, रोटी के साथ भी खाते हैं, तो इंशाल्लाह ज़रूर हम अपनी नेक्स्ट प्लान में शामिल करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने का, और इसी तरह से देखते रहिए हमारा प्रोग्राम रदनो ऑन धरती TV स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल। तो जी हमारा पैसिफिक कुकिंग ऑयल भी हो गया है गरम, तो नहीं लेना है कोई भी रिस्क, जल्दी से हमने इसमें डालनी है 1/4 बसर वाइट वाला हिस्सा, ग्रीन वाला हिस्सा नहीं डालना है, ठीक है? वो हम बाद में डालेंगे। जो वाइट वाली बसर है, ये सफ़ेद वाला जो इसका हिस्सा है प्याज का, ये हमने कर लेना छोटा हल्का हल्का चॉप्ड, और इसको करना है हल्का सा फ्राई। सफ़ेद कुकिंग ऑयल में ही करना है आपने सारा काम, नहीं लेना है रायके पे कोई भी रिस्क, नहीं करना आपने कोई भी कॉम्प्रोमाइज। इसके साथ ही हमारे साथ आ गई है एक और कॉल जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आप कैसी हैं? मैं ठीक ठाक, आप कैसी हैं? जी मैं अल्लाह का शुक्र है ठीक हूँ। अरे बड़े दिनों के बाद आपकी कॉल आई है, कहाँ थी आप? बस यही थी, तबीयत थोड़ी खराब थी इसलिए। हाँ जी, कैसी तबीयत अब आपकी गुलज़हरा? अल्लाह का शुक्र है ठीक है, तभी कॉल की है मैंने। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग अस। और बताइए, आपका शो बहुत अच्छा जा रहा है और मुझे फरमाइश करनी थी। जी फरमाइश कीजिए। थैंक यू सो मच आपके कॉल करने का। मुझे ना वो चाहिए जो चावल बना चिकन होता है ना रेस्टोरेंट में मिलता है। सब्जी कह रही हैं आप? हाँ, जिसमें चिकन होता है पूरा चिकन, उसके अंदर चावल होते हैं, हरे हरे होते हैं और वो स्टीम होता है। हाँ जी जी जी, वो होती है सजी। आप कह रही चिकन सजी बनाने की फरमाइश की गुले जहरा ने, तो इंशाल्लाह हाँ जी हम अपने प्लानर में जरूर शामिल करेंगे गुले जहरा आपकी रिक्वेस्ट। और कुछ कहना चाहेंगे इसके अलावा? बहुत बहुत शुक्रिया गुले जहरा कॉल करने के लिए। रखिए अपना बहुत सारा ख्याल और जल्दी से हो जाइए सेहतमंद, और करते रहिए हमारे प्रोग्राम में कॉल, और देखते रहिए हमारा प्रोग्राम रदनो ऑन धरती TV स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल, क्योंकि ये है आज का इंतखाब। तो जी गुले जहरा की फरमाइश है जी, हम बनाएं सजी चिकन सजी, तो इंशाल्लाह ज़रूर बनाएंगे गुले जहरा आपकी फरमाइश में। तो देखते रहिए हमारा प्रोग्राम, देखिए इंशाल्लाह किसी भी दिन हम बना सकते हैं, आपके लिए सरप्राइज़ होगा। हमने करी है जी 1/4 प्याज, मतलब 1/4 प्याज का जो वाइट वाला हिस्सा होता है, या 1/4 बसर का जो वाइट वाला हिस्सा होता है, माजरत के साथ जी। नहीं नहीं, अभी ज़रा सिंधी सीख रही हूँ तो थोड़ी सी गलती हो जाए तो बहुत माजरत। तो ये वाइट वाला हिस्सा जो होता है 1/4 बसर का, वो मैंने कर लिया हल्का सा ब्राउन, या हरी प्याज, मेरे उर्दू देखने वाले व्यूवर्स के लिए, हरी प्याज का वाइट वाला हिस्सा मैंने हल्का हल्का करना है ब्राउन, और डालना है मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है आप डालें, क्योंकि देखिए सब्जियों में कोई स्मेल नहीं होती, ये जस्ट फॉर टेस्ट डालते हैं हम। ये अगर गोश्त में इस्तेमाल करते हैं तो इसलिए करते हैं कि जी उसमें एक अजीब सी स्मेल होती है, तो वो अदरक लहसुन का जो पेस्ट होता है उसकी स्मेल को दूर करता है। ये हम सिर्फ टेस्ट के लिए डाल रहे हैं, ऑप्शनल है, डालना चाहें तो डालें, नहीं पिसा हुआ तो कोई मसला नहीं है, मेहनत ना करें ना पीसें। 1/2 टीस्पून हमने डाला है अदरक, और 1/2 टीस्पून डाला हमने लहसुन, और जल्दी से इसको कर दीजिए बंद, क्योंकि ये अगर आ गया आपके मुंह पे तो हो जाएगी बहुत प्रॉब्लम। पानी वाली कोई भी चीज़ जब ऑयल में डालें तो फ़ौरन ढकना ढक दीजिए, कोई भी रिस्क ना लें किसी भी चीज़ में,
नमक लेना है हमने, चिली फ्लेक्स लेना है, पिसी हुई लाल मिर्च, चिली फ्लेक्स मतलब कुटी हुई लाल मिर्च लेनी है, पिसी हुई लाल मिर्च लेनी है, और थोड़ा सा धनिया पाउडर, पिंच हल्दी, ये हमारी रिक्वायरमेंट है, हमने जल्दी जल्दी रख लिया है अपने पास। और थोड़ी सी हम डालेंगे इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर भी, ठीक है जी। ये हो गई है लाइट ब्राउन, लाइट ब्राउन ही होना चाहिए, काली नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा हमने डालना है इसके अंदर, हाफ सब्ज़ी में डाल रही हूँ। अच्छा, आलू मैं इसमें पूरे डाल दूँगी, क्योंकि आलू जो है वो गलने में लगता है टाइम। बाकी गाजर और शिमला मिर्च जो है वो मैं थोड़ा एंड में डालूँगी, क्योंकि अगर मैं इसको पहले से डाल दी तो ये गल के बिल्कुल हो जाएगी काली, तो पता भी नहीं चलेगा कि शिमला मिर्च है ये क्या है, और टेस्ट भी नहीं पता चलेगा। क्योंकि अगर आपने 100% अपनी हरी सब्जियों को या लाल सब्जियों को कर दिया कुक, तो वो उनका कलर भी चेंज हो जाता है, उनका टेस्ट भी चेंज हो जाता है, तो फिर फ़ायदा ही नहीं है खाने का। तो इन चीज़ों का रखना है ख्याल, और देखते रहना है मेरा प्रोग्राम रधनो ऑन धरती टीवी, स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल, क्योंकि ये है आज का इंतखाब। तो ये आलू मैंने इसमें डाल दिए जी, ताकि मेरे आलू गल जाएँ, और जो हल आधी सब्जियां हैं वो भी मैंने डाल दी हैं। आधी सब्जियां मैं डालूंगी बिल्कुल एंड में, 2 से 3 मिनट पहले, ताकि उनका कलर चेंज ना हो और पता चले कि जी सब्जियों में पड़ा कौन कौन सी सब्जियां डाली हुई हैं हमने, ये भी तो नज़र आने चाहिए ना, ये जी देख के भी नहीं पता चल रही और खा के भी नहीं पता चल रही, तो फ़ायदा क्या सब्जी बनाने का। तो हर चीज़ आप जो भी बना रहे हैं उस चीज़ को मद्देनज़र रखें कि पता चलना चाहिए कि जी बनाया क्या है आपने और हम खा क्या रहे हैं। ये सारे आलू मैंने डाल दिए, आलू मैं इसलिए डाल रही हूँ कि आलू जो हैं देर तक रखने से आयरन की वजह से अपना रंग कर देते हैं काला और गलते भी देर में, इसलिए पहले हम आलू ऐड कर देंगे। और आधी आधी हमने गाजर और शिमला मिर्च भी ऐड कर दी है साथ साथ, ताकि फ्लेवर भी इन्हेंस होता रहे इसका। इसको साइड पर करेंगे, थोड़े से हमारे आलू गल जाएंगे। और हल्का सा हम इसमें डालेंगे पानी आलू गलाने के लिए, हल्का सा बिल्कुल, क्योंकि आलू को गलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तकरीबन आप समझ लें 4 से 5 टेबलस्पून मैंने इसमें पानी ऐड किया है, और मैं कर दूंगी इसकी हल्की आंच, ताकि मेरे आलू अच्छी तरह से गल जाएं। थोड़ी सी डिफरेंट रेसिपी है उन रेसिपी से जो कि हम नॉर्मल रोज़ाना घर में बना रहे होते हैं, तो ये वाली रेसिपी आपने नहीं करी होगी फॉलो, तो ये ज़रूर कीजिए फॉलो, थोड़ी सी अलग होगी, जायका भी अलग होगा, मुनफरद लगेगी, क्योंकि एक तरह के खाने खा के दिल भर जाता है घर वालों का भी, और आपका भी उकता जाता है कि जी क्या रोज़ाना एक ही रेसिपी बनाए जा रहे हैं। तो हमें ले लेना है एक फ्राइंग पैन, और हमने करना है टमाटरों को अपने फ्राई, थोड़ा सा डिफरेंट। अच्छा, ये आलू गलने के लिए रख दिए मैंने दूसरे चूल्हे के ऊपर बहुत हल्की आँच के ऊपर, और मैं काट लूँगी टमाटर साथ साथ, टमाटर मैं काट रही हूँ, और तकरीबन 3 से 4 अदद, या अगर आपकी रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, ज़्यादा अच्छा और फ्लेवर चाहते हैं तो और भी डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है इसके अंदर, ये आपके टेस्ट पे इन्हांस करता है या मुनहसर करता है। ये जी टमाटर कोई भी शेप में आप काटिए, क्योंकि हमने इसको करना है फ्राई, तो इस पर जो है कोई भी मुमानियत नहीं है कि जी ऐसे नहीं वैसे काटे, किसी भी शेप में काटिए, ज़रा बारीक बारीक काट लीजिए ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि उसको करना है फ्राई तो वो तो बिल्कुल मिक्स ही हो जाने, जितना छोटा काटेंगे वो उतनी जल्दी फ्राई हो जाएगा। इसके अलावा आप हमें कर सकते हैं कॉल, दे सकते हैं अपना फीडबैक, कर सकते हैं हमसे अपनी फरमाइशें, किसी भी वजह से अगर आपकी कॉल नहीं मिल रही है तो आप हमारे धरती टीवी के पेज पे हमें रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, अपनी फरमाइशें बता सकते हैं, अपना फीडबैक दे सकते हैं, हमें रहता है आपके फीडबैक का, आपके कॉल्स का इंतज़ार। तो देखते रहिए हमारा प्रोग्राम रधनो ऑन धरती टीवी, स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल, क्योंकि यह है आज का इंतखाब। ये जी कटिंग हो गई है आलू टमाटरों की बिल्कुल बारीक बारीक, और आलू जो है हमने गलने के लिए पहले रख दिए हैं, आधी सब्जी हमने डाल दी, इसके साथ ही आ गई है हमारे पास एक कॉल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही है और कहाँ से? जी मैं फौजिया परवीन बात कर रही हूँ सरगोधा से। जी फौजिया परवीन सरगोधा से, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। जी कोई फरमाइश करना चाहेंगी फौजिया? जी मुझे आप बिरयानी की तरकीब बता देंगे अच्छी सी बिरयानी बनाने की, क्योंकि मुझे बिरयानी सही नहीं बन। अच्छा जी, चिकन बिरयानी बनाएंगी या बीफ बिरयानी बनाएंगी फौजिया? जी चिकन बिरयानी। चिकन बिरयानी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में प्लान कर रहे हैं फौजिया,
और बिल्कुल प्रॉपर आपको हम एक एक टिप के साथ बताने वाले हैं। आपने कोई भी हमारी टिप हमारा प्रोग्राम मिस नहीं करना। सरप्राइज है, किसी दिन भी बना सकती हूँ फौजी आपके लिए चिकन बिरयानी। नेक्स्ट वीक में इंशाल्लाह ज़रूर बना रहे हैं। देखते रहिए हमारा प्रोग्राम रत्ना और धरती टीवी। बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने के लिए, हमारा प्रोग्राम देखने के लिए, हमसे फरमाइशें करने के लिए। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में हम ज़रूर बनाएंगे चिकन बिरयानी। तो मेरे तमाम देखने वालों के लिए भी सरप्राइज़ है और हम देगी बिरयानी जो बनाएंगे इंशाल्लाह इस दफा। देगी बिरयानी, चिकन देगी बिरयानी नेक्स्ट वीक में हम बनाएंगे वही वाले जायके के साथ जो आपको मिलता है बाजार में। तो जल्दी से तैयार हो जाइए और सरप्राइज होगा आप लोगों के लिए। मैं आपने नहीं करना, इसका शर्त यही है कि मैं पहले से नहीं बताऊंगी कि मैंने बनाना कब है। आपने देखना है प्रोग्राम और इसके साथ ही आ गया है जी ब्रेक का टाइम। आपने कहीं नहीं जाना और रहना है मेरे साथ। ले लेते हैं छोटा सा ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रत्नो ऑन धरती टीवी, स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल, जिनका दावा है विटामिन ए ई और डी से है भरपूर, कोलेस्ट्रॉल फ्री और यूएसडी ट्रीटेड। इसके अलावा जब बात हो सेहत जायके और किफ़ायत की, तो नहीं करना कोई भी कॉम्प्रोमाइज़। आज ही जाना है और लेके आना है पैसिफिक कुकिंग ऑयल, क्योंकि यह है आज का इंतखाब। इसके साथ ही आ जाते हैं हम अपनी आज की ज़बरदस्त सी रेसिपी की तरफ, जिसमें हम बना रहे हैं आपकी भरपूर फरमाइश पे मिक्स वेजिटेबल। मेरे वो व्यूवर्स जिन्होंने मुझे अभी अभी ज्वाइन किया है, उनके लिए रीकैप कर देती हूँ अपनी रेसिपी जी। आलू ले लिए हैं मैंने आधा किलो, इसके अलावा हमने लिए हैं मटर के दाने तकरीबन एक पाव के करीब, और हमने लिए शिमला मिर्च 3 से 4 अदद, हमने लिए है गाजर 4 से 5 अदद, टमाटर लिए हैं जी 3 से 4 अदद। ये सारी सब्जियां हम इसमें यूज़ करेंगे। इसके अलावा 3 से 4 टेबल स्पून हम इस्तेमाल करेंगे पैसिफिक कुकिंग ऑयल, और उसमें हम करेंगे अपनी एक बसर को फ्राई, मतलब एक प्याज हम उसमें करनी है फ्राई, और उसके बाद हमने उसमें डालना है अपनी आधी गाजरें, आधी सब्जी हमने उसमें ऐड कर देनी है, ठीक है जी, और आलू के साथ, ताकि आलू गल जाएँ पहले। आलू गलने में लगता है टाइम, आधी सब्जी हमने नहीं डालनी, आधी सब्जी हम डालेंगे बाद में, क्योंकि हमारी सब्जी का कलर चेंज ना हो, हरा भरा रहे, लगे कि जी हमने सब्जी बनाई है। क्योंकि अगर हम पहले से सब चीज़ें ऐड कर देते हैं तो आलू के साथ साथ सारी चीज़ें हमारी गल जाती हैं और पता भी नहीं चलता कि जी हम सब्जी कौन सी खा रहे हैं। टेस्ट भी चेंज हो जाता है, कलर भी चेंज हो जाता है। तो ऐसा नहीं करना है, आपने एक स्टैंडर्ड रखना है अपने खाने का, मुनफरद बनाना है आपको अपने खानों को, करना है मेरी रेसिपी को फॉलो, मेरी टिप्स को फॉलो, मेरी इंग्रेडिएंट को फॉलो जो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ अपने खानों में, स्पेशली पैसिफिक कुकिंग ऑयल, क्योंकि यह आज का इंतखाब। नहीं करना है अपने खानों पे, अपने टेस्ट पे कोई भी कॉम्प्रोमाइज़। तो जी मैंने इसमें मटर भी ऐड कर दिए, ठीक है जी, आधी सब्जी मैंने इसमें ऐड की है, गाजर, शिमला मिर्च, मटर और आलू, ठीक है जी, ताकि ये आधी आधी गल जाएँ, और टमाटर और आलू जो है मेरे 100% गल जाएँ, क्योंकि आलू को गलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, बाकी जो सब्जियां हैं वो सिर्फ एक भाप में आ जाती हैं, और सब्जी आपने उतनी ही पकानी होती है कि जितना उसका कलर चेंज ना हो, ये बात ज़रूर याद रखिएगा। एक हिस्सा सब्जी का कच्चा रहने देना होता है आपने, अगर आपने उसको 100% कुक कर दिया तो उसके सारे विटामिंस ख़त्म, उसका सारा टेस्ट ख़त्म, फ्लेवर ख़त्म, आपकी सब्ज़ी भी बदनुमा लगती है। तो इन सब चीज़ों का रखिए ख्याल और करिए पैसिफिक कुकिंग ऑयल यूज़, क्योंकि यह है आज का इंतखाब। तो करते रहिए हमें कॉल और देती रहिए अपना फीडबैक और बताइए अपनी अपनी फरमाइशें, क्योंकि हमें रहता है कि कॉल का इंतज़ार, आपके फीडबैक का इंतज़ार। इसके अलावा अगर हमारा कोई भी प्रोग्राम हो जाता है आपसे मिस, तो दूसरे दिन मॉर्निंग में सुबह 8 बजे आप रिपीट में देख सकते हैं, और उठने में हो रही है कोई दुश्वारी सुबह सुबह तो कोई इशू की बात नहीं है जी। यूट्यूब पर भी आ जाता है हमारा प्रोग्राम रत्नो के नाम से, उसी दिन रात 10-11 बजे तक RADHNO रत्नो के नाम से हमारा प्रोग्राम है यूट्यूब पे अवेलेबल। डेट डालिए, रत्नो डालिए और प्रोग्राम आ जाएगा जी आपके सामने। देखते रहिए हमारा कुकिंग शो रत्नो ऑन धरती टीवी। बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने का, हमें पसंद करने का, अपना फीडबैक देने का। सब्जियां हो रही हैं हमारी फ्राई,
और आप लोगों की भरपूर फरमाइश में इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में किसी भी दिन सरप्राइज होगी, चिकन देगी बिरयानी हम बनाएंगे और बनाएंगे जी फिश का सालन भी गुले जहरा की फरमाइश में। गुले जहरा अपना रखिए बहुत बहुत ख्याल क्योंकि हैं सर्दियाँ। के साथ ही हमारे साथ ही कॉलर लेते हैं। कॉलर अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम काजी। वालेकुम अस्सलाम, कौन और कहाँ से? मां से खर मां गुमरा तिया लाया ता अच्छा था पचायो मके बुद्धा तो सही समझ में न तो आजे। अरे मैं तो बस उर्दू में बता सकती हूँ, मैं जच्छा पका रही हूँ, अच्छा पचा रही हूँ। मैं बना रही हूँ जी मिक्स वेजिटेबल या मिक्स सब्जियाँ बहुत सारी बना रही हूँ, उसकी मैं आपको रेसिपी जो है या तरकीब जो है रिपीट कर दूंगी। और बताइए इसके अलावा क्या फरमाइश, क्या कहना चाहेंगी? मुखे सिर्फ आलू जके न मुखे दाढ़ी तकलीफ दींदा खाईंदी आया, ये गरन न था बोर्ड में सही पचन न था। अच्छा तकलीफ दींदा? अरे अरे बाबा जो भी पकाना है जैसा भी पकाना है मैं आपको भी बता देती हूँ, अगर पकता सही नहीं है ये जो भी जिस तरह से मेरी अंडरस्टैंडिंग हो रही है जो आप बोल रही हैं तो बिल्कुल मैं आपको बता देती हूँ कैसे पकाना है जी। आलू आलू को अपने करना है फ्राई और काटना है बारीक बारीक, उसमें थोड़ा प्याज डालनी है और डालना है काट के आलू, उसको करना है फ्राई। और आपने टमाटर पहले नहीं डालने, टमाटर या दही या कोई भी ऐसी खटास वाली चीज़ आपने डाल दी अगर आलू के अंदर तो भी बिल्कुल नहीं पचा सकेंगी आप आलू और वो रह जाएंगे कच्चे। तो आपने ये चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने आलू के अंदर टमाटर ये कोई दही नहीं डालना और आपने इसको वैसे ही फ्राई करना है, तेल के अंदर थोड़ा सा पानी डाल के आपने उसको स्टीम देनी है 5 से 10 मिनट, आपके आलू गल जाएंगे। उसके बाद जो फ्लेवर या जो मसाले डालना चाहें बिल्कुल आराम से डालिए और पचा लीजिए जी आलू। थैंक यू सो मच हमें कॉल करने के लिए, देखते रहिए हमारा प्रोग्राम रन ऑन धरती टीवी। बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने के लिए, और आपने करना मेरी रेसिपी को, मेरी तमाम टिप्स को और मेरी इंग्रेडिएंट को फॉलो। स्पेशली अगर आपको चाहिए वही टेस्ट वही जायका जो कि आपके है रिक्वायरमेंट और चाहते हैं वही फ्लेवर जो बाजार वाला है तो कीजिए पैसिफिक कुकिंग ऑयल यूज़ क्योंकि ये है आज का इंतखाब। तो जी हमारे साथ थी समीना, आई थिंक नाम मैं थोड़ी आपका भूल गई हूँ, लेकिन आलू की उनकी बड़ी प्रॉब्लम थी, आलू नहीं पक रहे थे जी। मैंने बता दिए जी इनको आलू कैसे पचाने हैं उन्होंने, और पचा के ज़रूर मुझे कल बताइए कैसे बने जी आपके आलू। ये कर लिए मैंने अपने टमाटर को अलग से फ्राई, 2 टीस्पून मैंने डाला है इसमें पैसिफिक कुकिंग ऑयल और 4 से 5 अदर टमाटर डाल के मैंने इसको किया है फ्राई। इसके अलावा मैं इसमें ऐड करूँगी मसाले टमाटर के अंदर, नॉट सब्जियों में, सब्जियों में नहीं डाल रही हूँ ठीक है सब्जियाँ, लेकिन आपने देखते रहने हैं फिर जी अगर आपका ध्यान आलू की तरफ गया तो सब्जियाँ जल भी सकती हैं, इसका भी ध्यान रखें, कलर का ध्यान रखें, बिला वजह पानी नहीं डालना सब्जियों के अंदर, टेस्ट ख़राब हो जाएगा, फ्लेवर ख़राब हो जाएगा। जो टमाटर का पानी है मेक श्योर करें कि आपको उसी में कुक करें, उसको अलग से डोंगे भर भर के जो हम लोग पानी डालते हैं उससे एहतियात करें, टेस्ट ख़राब हो जाता है जी खानों का। डोंगे भर भर के पानी जो डालने वाला तरीका है, बहुत सारी खवातीन को मैंने देखा है बड़ा धड़ाधड़ पानी डाल रही होती हैं तो वो हो जाता है ऐसे आपका टेस्ट ख़राब। हाँ वो आप जब यूज़ कर सकते हैं जी मेहमानों में इजाफा के बाद डाल सकते हैं डोंगे अपने खाने के अंदर, लेकिन ये मैं मजाक हम डालेंगे नमक हंस भी जाएगा और जी लाल मिर्चें पिसी हुई 1/2 टीस्पून, कुटी हुई लाल मिर्च मैंने डाली है 1/2 टीस्पून, पिंच डालेंगे हम इसमें हल्दी, हल्दी इसलिए डालेंगे इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा येलोइश आ जाएगा, पिसी हुई काली मिर्च 1/2 टीस्पून, धनिया पाउडर 1/2 टीस्पून, पिसा हुआ धनिया पाउडर ठीक है जी, ये जी हो गया। और ये मैंने इसको इसी में फ्राई करना है थोड़ा सा 102 टीस्पून में इसमें डाल दूंगी पानी क्योंकि टमाटर जो होंगे बहुत ज़्यादा खुश्क तो हल्का सा पानी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं टमाटरों के अंदर, लेकिन सब्जियों में नहीं, टमाटरों को पकाना है ताकि आपका मसाला जो है वो 100% कुक हो जाए। जो स्मेल है एक्चुअली जो स्मेल होती है कच्चे मसाले की वो होती है आपकी धनिया की, पिसा हुआ धनिया जब आपका अच्छी तरह से 100% कुक नहीं होता खाने में एक आती स्मेल जैसे लगता है कि सालन कच्चा है, तो वो कच्चे क्यों कहलाता है क्योंकि वो आपका जो धनिया है वो अच्छी तरह से फ्राई नहीं हुआ होता। तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि धनिया जो है आपने अच्छी तरह से कुक करना है, अच्छी तरह से फ्राई करना है पिसा हुआ धनिया। और अगर आप को थोड़ी दुश्वारी है धनिया जो है आपसे नहीं हो पा रहा भुन नहीं पा रहा तो मत डालिए, रिस ना लीजिए खाने के अंदर।
ये उसके अलावा हम डाल देंगे ये वाली सब्जी भी अपनी 100% हम इसे करेंगे कुक, क्योंकि जी टाइम ख़त्म होने वाला है हमारे प्रोग्राम का। और मैं और इसके साथ ही हमारे साथ हैं कॉलर, लेते हैं कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रही है, कहाँ से? जी मिसेस इम्तियाज़, हैदराबाद से। मिसेस इम्तियाज़ कैसी हैं आप, ठीक ठाक हैं? हाँ बिल्कुल ठीक ठाक जी। हमें चिकन बिरयानी बनाना सिखाइए। अच्छा जी मिसेस इम्तियाज़, आप भी चिकन बिरयानी, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में हम बना रहे हैं चिकन बिरयानी। मिसेस इम्तियाज़ और कोई फरमाइश करना चाह रही हैं आप? जी नहीं बस यही। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने का और देखते रहने का हमारे प्रोग्राम रदनो ऑन धरती टीवी स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल। तो जी सरप्राइज है आप लोगों के लिए, नेक्स्ट वीक में हम बना रहे हैं चिकन बिरयानी, तो देखते रहिएगा हमारे प्रोग्राम, आपने नहीं करना कोई भी प्रोग्राम मिस, क्योंकि ये होगा आप लोगों के लिए सरप्राइज। देगी बिरयानी बनाएंगे हम चिकन की स्पेशल सी। जी हो गया टमाटर भी हमारा और हमने बस ये इसको एक भाप लगाना है अपने वेजिटेबल को, और चूल्हा मैंने थोड़ा सा चेंज कर देना ताकि आपको अच्छी तरह से नज़र आ जाए इधर से भी। टमाटरों का पेस्ट तैयार हो गया है, हमने सारे मसाले डाले हैं टमाटर के अंदर, पेस्ट को हमने कर दिया है तैयार। वेजिटेबल में हमने कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ पैसिफिक कुकिंग ऑयल में हमने कुक किया है फ्राई, और हल्का सा हम इसमें डालेंगे पिंच एंड में नमक। अच्छा नमक एंड में डालने की क्या लॉजिक है, कौन बताएगा? सब्जियों में नमक एंड में डालने की लॉजिक भाई, आप लोग भी तो कुछ बताया करें मुझे। माशाल्लाह माशाल्लाह सब बहुत अच्छे कुक हैं, मुझे पता है सब बहुत अच्छी चीज़ें बनाते हैं, तो मुझे कोई लॉजिक तो बताएगी जी सब्जियों में हम एंड में नमक क्यों डालते हैं, ये आप मुझे कल बताइए कॉल करके, मैं पूछूंगी ज़रूर। ये जी हो गया है तकरीबन ऑलमोस्ट डन, कच्चा पक्का सा रहना चाहिए थोड़ा सा हमारा, ठीक है जी। और हम ऐड कर देंगे इसके अंदर अपना टमाटरों का पेस्ट। टमाटरों का पेस्ट हमने ऐड करना है सारा, और अगर आप इस तरह से करेंगी तो बेहद मज़ेदार आपकी ये जो सब्ज़ी है वो तैयार होने वाली है 100%। रेसिपी टिप्स ऑयल 100% रेडी जी। अच्छा जी ये हो गई हमारी चीज़ें तैयार, और हमने करना है इसको ज़बरदस्त सा सर्व। सर्व करने के लिए प्रेजेंटेशन मस्ट रिक्वायर्ड है जी, डिश को हमने करना है साफ और करना है अच्छी से प्रेजेंटेशन, हर चीज़ की सफाई का ख्याल रखना है कि आप जहाँ पे प्रेजेंट कर रहे हैं, जहाँ पे आप सर्व कर रहे हैं, हर चीज़ आपकी होने चाहिए 100% डन। सब्जी में निकाल लेनी है, डिश आउट करनी है, या हम चाहें तो इसको अपनी प्लेट में भी सर्व कर सकते हैं ताकि आपको नज़र आए प्रॉपर कि मेरी सब्ज़ी का कलर बिल्कुल चेंज नहीं है, हरी भरी सब्ज़ी नज़र आनी चाहिए आपकी प्लेट के अंदर। अगर नहीं नज़र आती तो दैट्स मीन कि कुक या आपने पकाई सही नहीं है। ये जी हो गई है तैयार, और ये देख लीजिए हमारी सब्ज़ी हो गई हमारी तैयार। इसके साथ ही हुआ जाता है जनाब हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म, तो इंशाल्लाह कल आपसे ज़रूर मुलाकात होगी इसी प्रोग्राम पे, इसी चैनल पे, तो देखते रहिए हमारा प्रोग्राम रदनो ऑन धरती टीवी स्पॉन्सर्ड बाय पैसिफिक कुकिंग ऑयल, जिसका दावा है विटामिन ए ई और डी से है भरपूर, कोलेस्ट्रॉल फ्री और USDA ट्रीटेड है। इसके अलावा जब बात हो सेहत जायके और किफ़ायत की तो नहीं करना कोई भी कॉम्प्रोमाइज़, आज ही जाना है और लेके आना है पैसिफिक कुकिंग ऑयल, क्योंकि यह है आज का धाप। इसके साथ ही जनाब दीजिए मुझे और मेरी टीम को इजाज़त, इस वादे के साथ आपको रखना है अपने और अपने प्यारों का बेहद ख्याल। अल्लाह हाफिज़।